AG 500 एजिथ्रोमाइसिन टेबलेट। एजिथ्रोमाइसिन का रोल जो है सर्दी खांसी में बहुत अच्छा है। किसी तरह का गले का प्रॉब्लम हो, बुखार हो, टाइफाइड हो, कहीं पे दर्द हो गले में, घाव घोंस हो, ऐसे केस में एक टेबलेट रोज़ इसको एम्प्टी पेट में, खाली पेट में इसको आप ले सकते हैं 5 दिन तक।